इसमें चिज़्मो बाइक में पीछे से एक साउंड आती है, जो हम टायर को घुमाते हैं तो टायर को घूमते ही एक साउंड आती है। वो साउंड आपको सुना रहा हूँ। प्रॉब्लम कहाँ पर है ये भी बताऊँगा और कैसे सही करना है वो भी बताऊँगा। तो चलिए दिखाते हैं सबसे पहले आपको टायर घुमाकर, और वो साउंड सुनाते हैं कि कई साउंड है वो किस टाइप की है। तो जब हम गाड़ी को चलाते हैं, ज़्यादा स्पीड में ब्रेक मारते हैं तो ब्रेक भी अच्छी तरीके से नहीं लगता है और ये साउंड बहुत ज़्यादा आती है। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या हुआ है। उसके लिए हमको यहाँ पर एक 24 नंबर पाने की ज़रूरत पड़ेगी, एक 30 नंबर पाने की, एक 18-19 के और एक 12-13 के। तो सबसे पहले हमको इसका टायर निकाल लेना है, ये 24 नंबर का खोल के। तो मैं सबसे पहले इसका टायर निकाल लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ पर है और कैसे सही करना है। ये 24 नंबर का जो हमारा नट है उसे खोल के इधर से सांप को ठोक के बाहर करेंगे, टायर निकाल लेंगे। उसके बाद में ये वाले, ये जो 30 नंबर का हमारा और ये जो 18 नंबर का, इसे बाद में खोलेंगे। दोनों साथ में खोल देंगे तो थोड़ा निकालने में दिक्कत होगी। तो पहले मैं टायर बाहर करता हूँ। तो अभी इसका टायर मैंने निकाल लिया। यहाँ से ब्रेक रॉड का ये 13 नंबर का बोल्ट है, इसे खोल लेंगे पूरा। ये खोल लिया है मैंने। अभी ये 18 और ये 30 नंबर का खोल के इस पॉकेट को बाहर करते हैं। तो मैं इसको जल्दी से खोल के बाहर कर लेता हूँ और फिर दिखा रहे हैं कि क्यों आवाज़ आ रही हो। अगर ऐसी कोई आवाज़ आ रही है आपकी बाइक में तो तुरंत उसका जो ये ड्रम है उसे खोल के चेक करना चाहिए। तो अभी खोल लिया मैंने। इस पॉकेट को बाहर करेंगे ड्रम को यहाँ से, साइड में लेके चलते हैं। तो अभी भी आवाज़ आ रही है, देखते हैं क्या है इसके अंदर। ओके, तो अभी इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है, लेकिन है प्रॉब्लम यहीं पर। यहाँ से देखिए, तो ये देखिए यही प्रॉब्लम है। ये स्प्रिंग वहाँ पर देख रहे हो वाइट, ये देखिए जो घिस के वाइट हो गई, थोड़ी सी चमक रही है, ये आवाज़ कर रही है। दिखाता हूँ कहाँ पर लग के। नीचे यहाँ पर आपको एक लाइन दिखेगी, ये वाली, यहाँ पर लगती है वो और आवाज़ करती है। तो हमको क्या करना है, सिर्फ ये वाली स्प्रिंग का जो पोजीशन है उसे चेंज कर देना है बस। या आपके पास स्प्रिंग है तो आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ इसका पोजीशन चेंज करूँगा, स्प्रिंग चेंज नहीं करूँगा। तो पहले स्प्रिंग ऐसे लगी थी, अब सिर्फ घुमा के ऐसे लगा देना है। अब इसको मैं लगाता हूँ और उसके बाद देखते हैं साउंड आएगा कि नहीं आएगा। अभी स्प्रिंग का पोजीशन चेंज कर दिया है मैंने। अब इसको लगाते हैं यहाँ पर। तो अब भी आवाज़ नहीं आ रही है। चलिए इसको पूरा कंप्लीट फिटिंग करके देखते हैं कि साउंड आएगा कि नहीं आएगा। तो मैं इसको लगा के टायर वायर सब फिटिंग कर लेता हूँ। इसमें ज़्यादा टाइम ख़राब करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो जल्दी से मैं फिटिंग कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। लगा लिया मैंने और चैन का यहाँ पे सेटिंग अच्छा मिल रहा है। यहाँ से इसको काउंट कर लेना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। यहाँ पर 9 पे है, 9 मतलब बाहर है, 10वें पे है। और ऐसा ही काउंट करके उधर का प्लेट लगा देना है, चैन की सेटिंग बराबर हो जाएगी। कंप्लीट टायर हमने फिट कर लिया है। अब एक बार इसको चला कर देखते हैं। तो पहले जो साउंड आ रही थी वो साउंड अब नहीं आ रही है। प्रॉब्लम जो थी वो सॉल्व हो चुकी है दोस्तों। अगर कभी भी आपकी बाइक में इस तरीके से आवाज़ आती है रियर टायर से, तो उसको अपने मैकेनिक से खोलकर तुरंत चेक करवाइए। क्योंकि क्या होता है, कई बार इसकी स्प्रिंग टूट जाती है जिससे ड्रम ख़राब हो जाता है और वो 1800-900 रुपये का खर्चा आ जाता है बाइक में।
अगर इस तरीके की साउंड आती है तो कई बार स्प्रिंग टूट जाती है, कई बार स्प्रिंग लगने लग जाती है, तो इस तरीके की साउंड आती है और ब्रेक भी अच्छे से नहीं लगती है। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।